कार्बोरेटर की अच्छी तरह से सफाई इस तरह की जाती है। ये बैठा हमारा उस्ताद भाई। अरे रुको जाओ। ये इसके छोटे छोटे छेद हैं, ये साफ रहेंगे जब भी गाड़ी चलेगी, नहीं तो मिसिंग करेगी। बिल्कुल छोटे छोटे छेद देखते हैं। ये दूसरा है। इसका तो साफ पड़ा है, दूसरा वाला जाम है। मेरा कार्बोरेटर टीवीएस एक्सल 100 का कार्बोरेटर है, जो कि चौक हुआ पड़ा था, इस चक्कर में गाड़ी मिसिंग कर रही थी।